हम जिस खूबसूरत ग्रह पर रहते हैं उसे पृथ्वी कहते हैं। क्या आपको नहीं लगता कि हम सब बहुत ही खुशनसीब हैं कि हमारा जन्म इस धरती पर हुआ है? इस धरती पर हम अपना जीवन अच्छे से व्यतीत कर सके, इसलिए इस ब्रह्मांड ने हमें बहुत ही खूबसूरत और बहुमूल्य प्रकृति दी है। क्या आपने प्रकृति को गौर से देखा है? ये जंगल, ये पहाड़, ये सुंदर फूल, पशु पक्षी, पेड़ पौधे, समुद्र और ये झरने, बेहद खूबसूरती से ईश्वर ने इन सब का निर्माण किया है। हम अपनी सभी आवश्यकताओं के लिए इस प्रकृति पर निर्भर हैं। इस ब्रह्मांड का एक एक कण सृष्टिकर्ता के द्वारा बनाए गए नियमों के अनुसार चल रहा है। लेकिन दुख की बात तो यह है कि आज के समय में सबसे समझदार कही जाने वाली मानव जाति यानी कि इंसानों ने ही इस प्रकृति को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया है। बढ़ती हुई तकनीकी उन्नति और मानव जाति की बेवकूफियों के कारण लगातार प्रकृति को नुकसान हो रहा है। नदियों का पानी गंदा हो रहा है, पेड़ काटे जा रहे हैं, जंगलों को नष्ट किया जा रहा है, जगह जगह पर प्रदूषण फैला हुआ है, कारखानों का सारा गंदा पानी नदियों में बहा दिया जाता है। खुद को बुद्धिमान समझने वाले इंसानों ने इस प्रकृति को नुकसान पहुंचाने में कोई कमी नहीं छोड़ी है। ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। हम जैसा व्यवहार इस प्रकृति के साथ करेंगे, प्रकृति भी वैसा ही व्यवहार हमारे साथ कर रही है। आजकल आपने देखा ही होगा कि किस तरह से प्राकृतिक आपदाएं लगातार आ रही है। बेमौसमी बरसात, सूखते हुए जंगल, लगातार भूस्खलनों का होना, बाढ़ का आना, ये सभी कहीं ना कहीं हमारी ही करनी का नतीजा है। और कहा भी गया है, जैसी करनी वैसी भरनी। हमने इस प्रकृति और पर्यावरण को बहुत नुकसान पहुंचाया है। अगर ऐसा ही लगातार चलता रहा तो वो दिन दूर नहीं जब प्रकृति धीरे धीरे लुप्त हो जाएगी और इसका खामियाजा हम सभी को भुगतना होगा। अब समय आ गया है कि आप इस प्रकृति और पर्यावरण के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को समझें और प्रकृति की खूबसूरती को बिगाड़ने की जगह उसका संरक्षण करना सीखें। हमने किताबों में पढ़ा था कि प्रकृति हमारी माँ की तरह होती है। देखिए इन पक्षियों को, इन पहाड़ों को, इन जंगलों को, इन नदियों को और सूरज की रोशनी को और इन ठंडी ठंडी हवाओं को। और हाँ, एक बार सोचिएगा जरूर कि इस खूबसूरत प्रकृति से हमें क्या कुछ नहीं मिला और हमने इसका क्या कर दिया।